हेलो एवरीवन, नमस्कार। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और राना की और होम्योपैथिक क्लिनिक देहरादून। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज बात करते हैं इस बदलते मौसम की। बहुत ज़्यादा ठंडा हो गया है और बहुत ही लोगों को सर्दी, खांसी, जुकाम की ये प्रॉब्लम हो रही है। और अगर आपको भी ये प्रॉब्लम रिपीटली हो रही है, स्नीजिंग हो रहा है या कफ हो रहा है या बुखार आ रहा है, तो इन सभी चीज़ों के लिए आपको एक बहुत ही अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन का नाम बताती हूँ। मेडिसिन का नाम है ऑसीमम सैंटम मदर टिंचर। ये जो मेडिसिन है ये तुलसी से बनी है और ये मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये मेडिसिन आपके इम्यून सिस्टम को भी बूस्ट करती है, आपके इम्यून सिस्टम को इंक्रीज़ करती है। ये मेडिसिन आप लगातार ले सकते हैं। अगर आप अडल्ट हैं तो मेडिसिन को 10 ड्रॉप विथ 1/4 कप ल्यूकवार्म वाटर के साथ ले सकते हैं। और अगर आप ये मेडिसिन बच्चों को देते हैं तो 5 ड्रॉप 1/4 कप ल्यूकवार्म वाटर के साथ आप दे सकते हैं। ये मेडिसिन आपको दिन में 3 बार लेनी है। तीनों ही बार आपको ये मेडिसिन बिफोर मील लेनी है। खाने से आधा घंटा पहले ही आप ये मेडिसिन ले लें। ये मेडिसिन बहुत ही यूज़फुल है और आप देखेंगे बहुत ही अच्छे आपको इसके रिजल्ट मिलेंगे। एक बार अपने नियर बाय होम्योपैथी डॉक्टर से भी ज़रूर कंसल्ट करें। और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। इसी तरह मिलते रहेंगे आपसे बहुत सारी यूज़फुल वीडियोज़ के साथ। तब तक आप सभी लोग ध्यान रखिए। नमस्कार।